नमस्कार मो चैनल को आपण मानक बहुत बहुत स्वागत। आज आम बहुत कम समय रे आ अल्प सामग्री नहीं बनैबा कलरा आलूर भर्ता। तेज चलतु बनैबा आरंभ करवा। प्रथमे आम कलरा और आलू को सिझे नवा। से गैस पर गोटे कुकर में 6टी कलरा को भल भाव धोईकी नहीं से 2टा आलू पका अल्प पानी दे 2 ରୁ 3टा हुइसेल आसिया पर्यंत आपको सिझा छाड़ीदबा। 3टा हुइसेल पर देखो कलरा और आलू आमर भी भल भाव सिझी सारी। एबे आम याकू भल भाव चकटी नवा। देखो यहीपरि भाव में कलरा और आलू को भल भाव चकटी नहीं। एबे चलतु भर्ता बनैबा। से गैस पर गोटे कड़ाई बसैबा। से 2टी बड़ चमच सोरिष तेल पकेबा। गोटे छोट चमच पंचफुटण पकेबा। ता सहित गोटे शुखला लंका पकेबा। ता सहित 2टा कंचा लंका पकेबा। राग आपण हिसाब से आप कम बेसी करें। एबे आम गोटे बड़ पियाज को एमती चुन चुन कर काटिक नहीं पकईदबा। पियाज को लाल हवा पर्यंत आम भाजवा। देखो पियाज भी भल भाव भाजी सारी। एबे आम एथिरे गोटे बड़ चमच कटाई रसुण पकेबा। आपण चाहिले एथिरे गोटे बड़ टमाटर को काटिक पकई पारे, किंतु मुझे टमाटर यूज करनी। बिना टमाटर भी एटा बहुत भल लगी थाए। आप यहीपरि भाव में बनई पारे। देखो पियाज रसुण भी भल भाव भाजी सारी। एथिरे आम पूर्व चकटिक रखि आलू और कलरा को दबा। ता सहित स्वाद अनुसार लुण पकेबा। या लो टू मीडियम फ्लेम रे 4 ରୁ 5 मिनट पर्यंत यहीपरि भाव में मिक्स करिबा। देखो एबे हमर कलरा आलूर भर्ता एकदम रेडी हो सारी। ऊपर आम धनिया पत्र पकेबा। को गरम गरम भात सहित सर्व करवा। आपण ये रेसिपी को घरे निश्चय बनातु। जदि मो रेसिपी आपण मानक भल लगे मो चैनल को सब्सक्राइब करंतु। देखा हबो किछि नुआ रेसिपी सहित। सेते पर्यंत रहिली। नमस्कार।